बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मेरा नाम डॉक्टर इमाद है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं आज मैं मौजूद हूँ फैसलाबाद में अलूर गोड फार्म पे ये इन्होंने देसी बकरियाँ रखी हुई हैं बहुत अच्छे जानवर हैं इनके पास और ये इन्होंने तकरीबन डेढ़ साल के अंदर अपनी ब्रीड जो है वो तैयार की है मतलब अच्छे जानवरों को अच्छे जानवरों के साथ क्रॉस किया और आप देखें कि ये इनके पास एक अच्छी जो ब्रीड है वो आपके सामने आ गई है जानवर माशाल्लाह हेल्दी हैं और ख़ूबसूरत है जानवर तो मैं हमेशा यही रिकमेंड करता हूँ कि अगर आप जिस शहर में मौजूद हैं आप उसी शहर की जो ब्रीड है वो रखें तो फैसलाबाद में जो रहने वाले लोग हैं ख़ास तौर पर उनको मैं ये मैसेज देना चाहूँगा कि आ, आप लोग चले जाते हैं मक्खी चीनी के ऊपर आप लोग चले जाते हैं राजनपुरी बकरी के ऊपर तो आप ये बकरियाँ रखने की बजाय जो हमारी नेटिव ब्रीड है हमारे जो मकामी ब्रीड है अमरसरी ये सामने जो आप देख रहे हैं बड़े ख़ूबसूरत जानवर है आप इनके ऊपर आए ये गोश्त के लिए बहुत अच्छी नस्ल है और इसके अलावा ये दूध के लिए मशहूर है यानी आप यूँ कह सकते हैं कि जिसे हम पुअर मैनकाव कहते हैं वो असल में ये नस्ल है तो ये देखें खूबसूरत जानवर है इनकी जो दूध देने की सिलाहियत है मैं पहले भी अपनी वीडियो में बता चुका हूँ कि ये चार चार पाँच पाँच लीटर तक ये दूध दे सकती हैं छः लीटर तक भी ये दूध दे सकती हैं पोटेंशल है इनके अंदर अगर आप एक गाय रखें और चार बकरियाँ रखें तो इन इनसे आप दूध तकरीबन तकरीबन उसके बराबर ले सकते हैं इसके अलावा मैं आपको दिखाता हूँ कि इन्होंने अपने जो छोटे बच्चे हैं उनकी कितनी अच्छी जो मैनेजमेंट है वो की हुई है तो चले आए मैं दिखाता हूँ देखें जी छोटे बच्चों को उन्होंने एक खुडे के अंदर बना बंद किया हुआ है सामने इसी के अंदर इसको ये हेयर डाली हुई है और ये सामने बल्ब लगाया हुआ है तो जानवरों को छोटे जानवरों को इसी तरह से मैनेज करना चाहिए क्योंकि ये सर्दी में आपकी सबसे बड़ी जो इन्वेस्टमेंट है बकरी पाल हजरात के लिए वो ब्रीड ही लेना है तो नीचे ये मैं आपको दिखाता हूँ क्लोज़ करके ये आप देखें कि इन्होंने पायलट रखे हुए हैं तो पायलट का फ़ायदा ये होता है कि जो छोटा जानवर है या बड़ा जानवर है उसमें जो वो अगर मेंगने करे या पेशाब करे तो उससे जानवर को सर्दी नहीं लगती इसी तरह से ये छोटे जानवर जो हैं इनको इसी तरीके से मैनेज करना चाहिए ये देखें जी मैंने थोड़ा सा पर्दा इसका ऊपर किया है और ये दो दिन के बच्चे हैं इन्होंने इन बच्चों को बड़े ही सर्दी से बचाने के लिए बड़ा बेहतरीन इंतज़ाम जो है वो किया हुआ है तो जब भी आपने कोई बकरी पालें और साथ में कोई बच्चा आए तो सर्दी में बच्चे को इसी तरह से जो है वो उसका हिफाजत करनी चाहिए ये देखें जी बच्चों को कितने अच्छे तरीके से इन्होंने मैनेज किया हुआ सामने वो बच्चे सैलिज खा रहे हैं सॉरी हे खा रहे हैं ये देखें बल्ब का प्रॉपर इंतज़ाम है पानी का इंतज़ाम है आज की वीडियो से मैं आपको ये पैगाम देना चाहूँगा कि जब भी आप जानवर को रखें तो अपने जो इलाके की नस्ल है वो रखें फ़ैसलाबाद वाले लोग कोशिश ये करें कि वो ये फ़ैसलाबादी बीतल ही रखें अच्छा इन्होंने एक और बड़ा अच्छा काम किया है ये देखें सामने इन्होंने गाय रखी हुई है ये भैंस रखी हुई है तो इसे हम नाम देते हैं इंटीग्रेटेड फार्मिंग का तो अगर आप एक काम पे रहते हैं जैसे कि हमेशा यही कहा जाता है और आप वीडियो जब देखें फेस यूट्यूब के ऊपर जब आप वीडियो देखें तो उसके ऊपर भी आपको यही बात की जाती है इंटीग्रेटेड फार्मिंग का आजकल बहुत महंगाई होने की सूरत में अगर आप एक काम पे रहते हैं तो ये एक काम पे रहना जो है वो मुनासिब नहीं है फ़ायदेमंद नहीं है तो आप इंटीग्रेटेड फार्मिंग के ऊपर जाएँ बकरियाँ रखें साथ में गाय रख लें आखिर पे मैं अपनी वीडियो में ये पैगाम देना चाहूँगा कि आप जब भी ब्रीड रखें तो अपनी मुकामी ब्रीड रखें अगर आप बहावलपुर के अंदर है तो आपके लिए जो बेहतरीन ब्रीड है वो मक्खी चीनी है और अगर आप फैसलाबाद में हैं या आप किसी फैसलाबाद के करीबी इलाके में मौजूद हैं तो आप ये जो फैसलाबादी बीतल है जिसे अमरसरी भी कहते हैं ये आप नस्ल रखें और दूसरी बात मैं दूसरा पैगाम ये देना चाहूँगा कि सिर्फ़ आप एक काम के ऊपर ना रहें बल्कि उसके साथ आप ये इंटीग्रेटिव फार्मिंग के ऊपर जाएं और घर के दूध की रिक्वायरमेंट पूरी करने के लिए आप ये गाय और भैंस भी रख सकते हैं तो इन्होंने साथ में मुर्गियाँ भी रखी हैं वो देखें सामने तो ये है कंसेप्ट इंटीग्रेटेड फार्मिंग का तो आपको आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और मिलते हैं किसी और नई वीडियो के साथ